गाइस आप अगर बजाज का एनएस या फिर आरएस यूज़र हो तो आपके लिए ये जो वीडियो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आपके पास में एनएस 125, एनएस 160, एनएस 200 या फिर आरएस 200 है तो आप जो है बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंटली एक चीज़ को नोटिस किए होंगे कि आपका बाइक थोड़ा सा जब पुराना हो जाता है तो उसके बाद में इंजन के अंदर से टेपिड नॉइज़ जो है आने लग जाता है। और इस तरीके के इंजन में ये बहुत ही कॉमन सा प्रॉब्लम है और बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंटली टेपिड नॉइज़ जो है आता है। हमारे बाइक में जब टेपिड नॉइज़ आ जाता है ना तो उसके बाद में इस तरीके के इंजन में जो पिकअप का प्रॉब्लम है वो आ जाता है। सुबह के टाइम पे आप अगर स्टार्टिंग में थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम देखने को मिलेगा और उसके अलावा आपको जो है माइलेज में आपको थोड़ा बहुत जो डाउनग्रेड है वो देखने को मिलेगा। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि टेपिड नॉइज़ को हम प्रॉपर तरीके से कैसे चेक कर सकते हैं, कैसे उसे सॉल्व कर सकते हैं और आपके बाइक के इंजन के अंदर में से क्या क्या साउंड आ रहा है उसको हम कैसे चेक कर सकते हैं प्रॉपर तरीके से, उसके बारे में इस वीडियो में मैं आगे आपको बताऊँगा। ये जो हमारा NS 160 आप देख रहे हो, इस बाइक को मैं सुबह के टाइम पे गैराज पे लेके गया था और यहाँ पे थोड़ा बहुत लीकेज का भी प्रॉब्लम था और टेपिड को भी मुझे सेट करना था। तो चलिए मैं आपको लेके चलता हूँ वीडियो में और अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि ये जो टेपिड नॉइज़ है उसको हम कैसे चेक कर सकते हैं और कैसे सॉल्व कर सकते हैं। सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो हमने गैराज पे जो अपना जो बाइक है उसको पूरा डिसेंबल कर दिया है। यहाँ पे आप देख ही सकते हो। अभी मैं इसका जो साउंड है वो सुनाता हूँ और टेपिड नॉइज़ जो है कैसे आता है थोड़ा सा आप सुन लो। टेपिड नॉइज़ तो आपने सुन ही लिया। अभी इस यहाँ पे जो इंजन ऑयल है वो थोड़ा सा यहाँ पे जो हेड ओरिंग है वहाँ पे लीकेज कर रहा है, यहाँ पे आप देख ही सकते हो। और इसी वजह से हम जो इसको खोल रहे हैं और जो टेपिड है उसको भी सेट कर देंगे। तो यहाँ पे इसी जगह पे थोड़ा सा यहाँ पे आप देख सकते हो जो इंजन ऑयल है वो लीकेज हो रहा है। तो अभी हम पूरा जो हेड है उसको भी खोलते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हो जो टैंक है उसको निकालने के बाद में हेड का जो कवर है, जो टॉप कवर है वो यहाँ पे निकल चुका है। और यहाँ पे ये जो है 4 बोल्ट से टाइट होता है। यहाँ पे आगे की तरफ 2 बोल्ट और पीछे की तरफ 2 बोल्ट आप अगर खोलोगे तो ये जो हेड है ये निकल जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो जो टॉप कवर है वो निकालने के बाद में यहाँ पे कुछ इस तरीके का दिखता है टॉप कवर। और इस यहाँ पे जो ओरिंग है उसमें से थोड़ा सा लीकेज आ रहा था इंजन ऑयल। और अभी मैं आपको ये जो टेपिड है इसको दिखाऊं तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो है वाल्व का रॉकर है और इसको ही टेपिड जो है कहा जाता है। और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे ये वाला जो 2 टेपिड है और आगे की तरफ 2 आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे जो है बहुत ज़्यादा प्ले हो जाने की वजह से यहाँ पे जो टिक टिक वाला साउंड है वो आता है और इसे हम टेपिड साउंड कहते हैं। और इसमें ही ये सारा जो है ताम झाम रहता है, सारा प्रॉब्लम इसी में ही रहता है। तो इसको हम फिक्स करते हैं। ये वाला जो ओरिंग है इसमें लीकेज था तो ये जो ओरिंग है इसको हम चेंज कर देंगे। आप चाहो तो यहाँ पे इसको ग्लू के साथ में भी लगा सकते हो। 10-20 रुपये का ओरिंग आता है, उसको आप चेंज भी कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं होता है। यहाँ पे आप इसे आराम से चेंज कर सकते हो। अभी हम बात करें जो टेपिड है उसके बारे में तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो वाल्व का टेपिड है वो काफ़ी ज़्यादा लूज़ हो चुका है। यहाँ पे आप ऐसे हिलाओगे टाइमिंग पे रख के तो आपको पता चलेगा। इसको टाइट करना होता है और इसके लिए प्रॉपर टूल भी आते हैं। बाकी हमारे पास में जो टूल है वो नहीं है तो यहाँ पे हम 8 नंबर का जो स्पैनर है उसके मदद से इसको टाइट कर चुके हैं। और इसको आप किसी प्रोफेशनल मैकेनिक के पास में ही जाके करवाना और आप खुद से ये सब जो सारा चीज़ है इसको ट्राई मत करना। तो अभी मैं आपको ये जो हेड पैकिंग वगैरह सब कुछ लगा के फिर मैं आपको सुनाता हूँ टेपिड साउंड। सो गाइस टेपिड सेट करने के बाद में ये रहा हमारा NS 160 जिसको कि हमने स्टार्ट करके यहाँ पे रखा है। तो अभी मैं आपको जो टेपिड नॉइज़ है वो सुनाता हूँ सेट करने के बाद में कैसे आ रहा है इंजन के अंदर में से। तो यहाँ पे आप जो इंजन का साउंड है उसके ऊपर में ध्यान से सुनना। अब अगर पहले का जो साउंड है और अभी का जो साउंड है दोनों को कंपेयर करोगे तो अभी के टाइम पे आपको बहुत ही ज़्यादा कम साउंड देखने को मिलेगा टेपिड नॉइज़। और अभी मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से आप प्रॉपर तरीके से जो टेपिड नॉइज़ है उसको चेक कर सकते हो या फिर किसी भी बाइक का जो इंजन का साउंड है उसको आप कैसे चेक कर सकते हो कि इंजन का जो साउंड है उसमें से इंजन में से क्या क्या साउंड जो है आ रहा है। तो उसके लिए आपको जो बाइक का एग्जॉस्ट पाइप है, एग्जॉस्ट जो नोट है उसको आपको करना होगा ब्लॉक। कुछ इस तरीके का पत्ता भी आप यूज़ कर सकते हो, कोई कपड़ा या फिर कोई चीज़ से आप जो इंजन का जो एग्जॉस्ट पाइप है उसको जो है ब्लॉक कर सकते हो कुछ इस तरीके से। यहाँ पे इसका जो इंजन एग्जॉस्ट है वो यहाँ पे है और यहाँ पे हम इसे ब्लॉक कर देते हैं। ब्लॉक करने के बाद में आप जो है प्रॉपर तरीके से जो इंजन साउंड है उसको सुन सकते हो यहाँ पे कुछ इस तरीके से।
सो गाइस अभी तक आपने देखा कि किस तरीके से आप बाइक का जो इंजन का साउंड है उसको चेक कर सकते हो या फिर टेपिड नॉइस को जो है कैसे फाइंड करके सॉल्व कर सकते हो। तो गाइस उम्मीद है आपको ये जो वीडियो है ये पसंद आया होगा। फिर भी कोई भी सवाल या फिर सुझाव है तो नीचे कमेंट में या फिर इंस्टाग्राम पे ऊपर हमें पूछ सकते हो। आज के लिए बस इतना ही गाइस, मिलते हैं किसी इंटरेस्टिंग सा वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस, थैंक यू।